सबको नमस्कार. We will learn the installation of Keystock in this video. Go to the Google Chrome और टाइप कीजिए Keystocks डाउनलोड. आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक Windows 7 और Windows 11 के लिए, और मेरा अभी Windows 11 है तो मैं डाउनलोड करूंगा Windows 11 का. 10 to 15 minutes वेट कीजिए. It depends on the speed of your internet. Meanwhile आप नए हैं तो प्लीज डू लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल फॉर न्यू अपडेट्स. मेरा डाउनलोड हो चुका है. नाउ वी विल इंस्टॉल. उसके लिए आपको डायरेक्टली लेफ्ट क्लिक कीजिए और उसके बाद आप रन पे क्लिक कीजिए और थोड़ा देर वेट कीजिए. Click on finish. As you can see that this is the icon of the Keystock. We will open. उसके बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेंगे. न्यू यूजर रजिस्टर फॉर ट्रायल पे क्लिक कीजिए और एंड एंटर द मोबाइल नंबर ऑल्सो. नाउ आपका सॉफ्टवेयर एक्टिवेट हो गया 15 दिन के लिए. दिस इज द ट्रायल वर्जन.